शीत दिने गला बा कंठजनित संक्रमण अधिकांश क्षेत्र में देखा जाए। एथिरू उपशम पाई एलोपैथिक मेडिसिन अपेक्षा घरोई तथा आयुर्वेदिक चिकित्सा रे अधिक उपशम मिलता है। गलारे संक्रमण बा काश समस्या पाई वर्तमान समस्ते प्राय चिंतार रोचंती। जेतेबेले भी आपणकर 38 डिग्री सेंटीग्रेड रु अधिक ज्वर अनुभूत होता है, गला फुलिबा, खाद्य गिळिबार समस्या किंबा पेट काटिबा भली समस्या होता है, तेबे एहाकु अवहेला करिबा आदौ ठीक नुहे। खास करी स्कूल पढ़ुआ पिला एवं युवपीढ़ी एथिप्रति जत्नवान हेबा आवश्यक। गला संक्रमण स्ट्रेप्टोकोकाल बैक्टेरिया द्वारा सृष्टि होता है, जहाकु स्ट्रेप्थ्रेट कहा जाए। एहाकु मध्य स्ट्रेप्टोकोकाल फारेंजिटिस कहा जाए। यह द्वारा गला, टॉन्सिल आदि फुली जाए दरज होता है। एथिपाई आवश्यक परिमाण रे विश्राम नियंतु। जदि संभव हेउची बाहर को न जाए घरे रुहंतु। पानी पीबा बंद करंतु नाही। उषुम पानी पीबा भल। मसला एवं अम्लयुक्त खाद्य खांतु नाही। नियमित भावे गार्गल करंतु। धूमपान ठारू दूरे रुहंतु। हाथ सबुबेले सफा रखंतु। छिंक किंबा काश समय रे पाटी रे रुमाल दियंतु।